जिन्हें हमेशा हिचकी आती है, जिन्हें हमेशा हिचकी की तकलीफ होती है, उनके लिए उपाय। ताजे गन्ने का रस अगर आप दिन में 2 बार 2-2 बूंद नाक में डालोगे तो थोड़े ही दिनों में आपकी हिचकी की तकलीफ बंद हो जाएगी। और हमेशा अगर आपको नाक से खून आने की भी तकलीफ है तो ताजे गन्ने का रस 2-2 बूंद नाक में डालोगे तो वो तकलीफ भी रुक जाएगी। करके देखिए। और जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं आयुटच आयुर्वेदिक क्लिनिक एंड पंचकर्मा सेंटर, पुणे।